वेलकम टू स्टडी रूम। स्टडी रूम में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में संविधान से संबंधित 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करने जा रहे हैं। दोस्तों, उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और पास में लगा बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, वर्तमान में भारतीय संविधान में कितनी राजभाषाएं वर्णित हैं? दोस्तों, 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है आपका राइट आंसर कौन सा होगा। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। दोस्तों, भारतीय संविधान में कितनी राजभाषाएं वर्णित हैं? 22 राजभाषाएं वर्णित हैं और मूल संविधान में 14 राजभाषाएं वर्णित थीं। क्वेश्चन नंबर 2, भारतीय संविधान में राजभाषाएं किस अनुसूची में वर्णित हैं? दोस्तों, अब आपको अनुसूची बतानी है कि कौन सी अनुसूची में भारत की राजभाषाएं दी गई हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। दोस्तों, अनुसूची 8 में भारत की राजभाषाएं वर्णित हैं। क्वेश्चन नंबर 3, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची में वर्णित नहीं है? दोस्तों, 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन सी भाषा 8वीं अनुसूची में नहीं दी गई है। दोस्तों, अंग्रेजी 8वीं अनुसूची में नहीं दी गई है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 4, डोगरी भाषा भारत के किस राज्य क्षेत्र में बोली जाती है? दोस्तों, 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है आपका राइट आंसर कौन सा होगा। जम्मू और कश्मीर प्रांत। दोस्तों, जम्मू और कश्मीर में डोगरी भाषा बोली जाती है। क्वेश्चन नंबर 5, अरुणाचल प्रदेश में कौन सी मुख्य क्षेत्रीय भाषा है? दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश की मुख्य क्षेत्रीय भाषा आपसे पूछ रहा है। 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है आपका राइट आंसर कौन सा होगा। दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश में अंग्रेजी बोली जाती है और अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है। क्वेश्चन नंबर 6, कौन सा संशोधन कहता है कि मंत्रिमंडल में प्रधानमंत्री समेत मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा के कुल सदस्यों के 15% से अधिक नहीं होगी? आपको यहाँ पे ये पूछ रहा है कि किस संशोधन के द्वारा बताया गया कि कुल जितने लोकसभा के कुल मेंबर में से जो मंत्री बनते हैं, मंत्रिमंडल जिनका बनता है, केंद्रीय मंत्रिमंडल, तो वो 15% से अधिक नहीं होंगे कुल सदस्यों की संख्या का। तो ये बात कौन से संशोधन में हुई थी? ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर है। दोस्तों, ये 91वें संशोधन में बात हुई थी और ये संशोधन 2003 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 7, यदि भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए और कोई उपराष्ट्रपति भी ना हो, तब निम्नलिखित में से कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन होगा? दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि यदि राष्ट्रपति नहीं है, उस टाइम पे राष्ट्रपति का कार्यभार उपराष्ट्रपति जी ग्रहण करते हैं। यदि उपराष्ट्रपति जी भी उस टाइम पे नहीं है तो कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन होगा? दोस्तों, उस टाइम पे सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कार्य करते हैं एज अ प्रेसिडेंट। क्वेश्चन नंबर 8, निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित करता है? दोस्तों, 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है आपका राइट आंसर कौन सा होगा। संविधान की प्रस्तावना। दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर है। दोस्तों, संविधान की प्रस्तावना में भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 9, संविधान के किस भाग में केंद्र राज्य वित्तीय संबंध दिए गए हैं? दोस्तों, केंद्र राज्य के वित्तीय संबंध कौन से भाग में दिए गए हैं, आपको बताना है। भाग 11। दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। दोस्तों, भाग 11 में केंद्र और राज्य के वित्तीय संबंधों के बारे में बताया गया है। शून्यकाल की संसदीय व्यवस्था किस देश की देन है? दोस्तों, 4 ऑप्शन दिए गए, आपको बताना है कि शून्यकाल किस देश की देन है। भारत। दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर है, शून्यकाल भारत की देन है। दोस्तों, प्रश्नकाल के बाद के घंटे को शून्यकाल के नाम से जाना जाता है और इसकी अवधि 12 से 1 PM के टाइम होती है। क्वेश्चन नंबर 11, संविधान के किस संशोधन ने लोकसभा के सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी? दोस्तों, 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि किस संशोधन के द्वारा
लोकसभा के सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी थी? ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट है दोस्तों। 31वें संविधान संशोधन के द्वारा लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाकर 545 कर दी गई थी। दोस्तों ये 31वां संविधान संशोधन 1973 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 12, अल्पसंख्यकों की भाषा, लिपि और संस्कृति का संरक्षण किस अनुच्छेद में है? दोस्तों 4 ऑप्शन दिए गए, आपको बताना है कि इनमें से किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों की भाषा, लिपि और संस्कृति का संरक्षण है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों। आर्टिकल 29 में अल्पसंख्यकों की भाषा, लिपि और संस्कृति का संरक्षण उल्लेखित है। क्वेश्चन नंबर 13, भारत की सरकारी भाषा संबंधी प्रावधान का संशोधन हो सकता है? ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों। सामान्य बहुमत से भारत की सरकारी भाषा संबंधी प्रावधानों का संशोधन किया जा सकता है। उसके लिए विशेष बहुमत की आवश्यकता नहीं है, सामान्य बहुमत से उसको संशोधित कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 14, भारतीय संविधान की 10वीं अनुसूची का संबंध किससे है? ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों। 10वीं अनुसूची दल बदल विरोधी कानून से है। जैसा कि आप जानते हैं ये कानून 1985 में लाया गया था। ये सूची 1985 में जोड़ी गई थी 52वें संविधान संशोधन के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन संसद के दोनों सदनों में किसी भी सदन की कार्यवाही में भाग ले सकता है? दोस्तों आपको बताना है कि ऐसा कौन से व्यक्ति हैं जो संसद के किसी भी सदन में भाग ले सकते हैं और वे संसद के किसी भी सदन के सदस्य ना होते हुए भी भाग लेते हैं। दोस्तों महान्यायवादी आपका बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया जो आर्टिकल 76 के अनुसार इंडिया के एजीआई होते हैं और इनको संसद के किसी भी सदन में भाग लेने का अधिकार है। क्वेश्चन नंबर 16, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संपत्ति का मूल अधिकार हटा दिया गया था? दोस्तों संपत्ति का मूल अधिकार, पहले संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार हुआ करता था, बाद में इसको हटा दिया गया था। दोस्तों आपको बताना ही ये किस अनुच्छेद के द्वारा किस संशोधन के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों। 44वें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति को मूल अधिकार से हटाकर आपका कानूनी अधिकार में डाल दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 17, किसने कहा राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ एक धोखा है? दोस्तों 4 लोगों के नाम दिए गए, आपको बताना है कि राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा है, ये बात किसने कही थी? हृदयनाथ कुंजरू। दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। हृदयनाथ कुंजरू ने यह बात कही थी। किस संविधान संशोधन के द्वारा मतदाता की न्यूनतम उम्र 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आपको बताना है मतदाता की न्यूनतम उम्र कौन से संविधान संशोधन के द्वारा 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी? ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों। 61वें संविधान संशोधन के द्वारा 326 आर्टिकल 326 जिसमें कि आपकी मतदाता की उम्र के बारे में उल्लेख है, उसको 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 19, भीमराव अंबेडकर ने निम्न मौलिक अधिकारों में से किसे संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा था? दोस्तों 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि आपका राइट आंसर कौन सा होगा। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों। संवैधानिक उपचारों के अधिकार को भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा था और ये आर्टिकल 32 में है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा आज तक की दूसरी सबसे बड़ी खंडपीठ किस केस में बनी थी? दोस्तों 4 ऑप्शन दिए गए, आपको बताना है आपका राइट आंसर कौन सा होगा। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों। गोलकनाथ केस में दूसरी सबसे बड़ी खंडपीठ बनाई गई थी और ये मूल अधिकारों से संबंधित एक मामला था। यह किसने कहा था कि एक ध्वज झंडा ना सिर्फ हमारी स्वतंत्रता बल्कि सभी लोगों की स्वतंत्रता का प्रतीक है? दोस्तों 4 ऑप्शन दिए गए, आपको बताना है कि यह बात किसने कही थी।
ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। दोस्तों जवाहरलाल नेहरू जी ने यह बात कही थी कि ध्वज या झंडा ना सिर्फ हमारी स्वतंत्रता बल्कि सभी लोगों की स्वतंत्रता का प्रतीक है। क्वेश्चन नंबर 22, राज्यसभा के लिए अधिकतम कितने सदस्य राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों से चुने जा सकते हैं? दोस्तों 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि राज्यसभा के लिए कितने सदस्य अधिकतम चुने जा सकते हैं राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों से। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर है। दोस्तों 238 सदस्यों को चुना जाता है और 12 सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति जी करते हैं। टोटल आपके 250 सदस्य होते हैं राज्यसभा में। क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से कौन सी पार्टी का प्रधानमंत्री भारत में कभी नहीं बना? दोस्तों 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है आपका राइट आंसर कौन सा होगा। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। दोस्तों भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का पीएम अभी तक भारत में नहीं बना। निम्नलिखित में से कौन भिन्न है? दोस्तों 4 ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा डिफरेंट है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। दोस्तों राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग इन तीनों से डिफरेंट है, और ये इसलिए डिफरेंट है क्योंकि वित्त आयोग, पिछड़ी जाति आयोग और निर्वाचन आयोग, ये तीनों आयोग संवैधानिक निकाय हैं, परंतु राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग इसके बारे में संविधान में कहीं पर नहीं लिखा हुआ है, इसीलिए ये संवैधानिक निकाय नहीं है और ये इसीलिए सबसे भिन्न है। क्वेश्चन नंबर 25, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता की बात करता है? दोस्तों 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है आपका राइट आंसर कौन सा होगा। दोस्तों प्रेस की स्वतंत्रता अनुच्छेद 19 में वर्णित है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो गया। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद लगी तो लाइक करें, और यदि आपको ज़्यादा ही पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।